कठुआ जिला की हटली पुलिस चौकी की एक टीम ने रविवार को नशे के कारोबार में सक्रिय अंतर्राज्यीय गिरोह के 4 सदस्यों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से प्रतिबंधित नशीली दवाइयों की बड़ी खेप बरामद की। इसमें कोरेक्स और मैक्सिक्स कफ सिरप की 950 बोतल शामिल है। नशे की खेप को लाकर उसे संबंधित ठिकाने पर पहुंचाने में इस्तेमाल की जा रही एक रेंज रोवर गाड़ी भी गोविंदसर रेलवे स्टेशन से जब्त की गई है। जिला पुलिस प्रमुख रमेश चंद्र कोतवाल के निर्देश पर नशे के खिलाफ छेड़े गए अभियान के तहत पुलिस उस कार्रवाई को बड़ी सफलता मान रही है।